कल जो वेदर चल रहा है, जो ये बीमारी आई हुई है, उसके लिए ये भी अच्छा है। आइए मैं आपके साथ पीती हूँ। तो दोस्तों मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को मेरा प्यार भरा सलाम। तो क्या हाल है मेरे दोस्तों का? सब ठीक, अल्लाह का शुक्र आप ठीक होंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों आज आपके साथ जो रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ उसका नाम है लॉकडाउन कावा। तो दोस्तों मुझे आपकी फ़िक्र रहती है, मुझे अपने प्यारों की फ़िक्र रहती है, मुझे अपने मेरे बच्चों की फ़िक्र रहती है। तो उनके लिए मैं रोज़ाना कावा बनाती हूँ। तो व्यूवर्स आप मुझे हर वक्त याद हैं, तो मैंने सोचा ये कावा आपके साथ शेयर करूँ। तो दोस्तों ये सिर्फ कलौंजी से बनेगा। कलौंजी जो हमारे नबी सल्लम ने हमें 1400 साल पहले इसके फ़वाइद बता दिए, लेकिन साइंस ने आज दरियाफ़त किए हैं। तो दोस्तों ये मैंने 3 कप पानी चढ़ाया, उसमें मैं सिर्फ हाफ टेबल स्पून मैं डालूंगी कलौंजी। जब ये 2 गिलास बच जाएंगे तो फिर मैं इसको आउट करूंगी। ठीक है जी दोस्तों। और दोस्तों साथ ही साथ मैं जो लॉकडाउन स्टीम वो ये है, इसमें मैंने सबसे पहले इसी स्टाइल में मैंने इसको बनाया है। पानी में सिर्फ कलौंजी डाली। अब ये स्टीम रेडी है, ये स्टीम रेडी है। अब ये मैं अपने प्यारे से हस्बैंड को स्टीम दिलाऊंगी। तो आप भी ये डेली कीजिएगा, तो अल्लाह करे आपके साथ भी कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि स्टीम ही और ये कावा ही इस सीज़न का हमारे लिए बेस्ट है। थैंक यू रिवर। अभी मैं इसको आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। तो दोस्तों देखिए ये हमारा कावा रेडी हो गया है। ये डेली मैं अपने बच्चों को और अपने प्यारे से हस्बैंड को डेली रात को और मैं भी पीती हूँ। तो प्लीज़ आज से आप भी पीजिएगा। ये लॉकडाउन कावा है, कलौंजी का है, जो हमारे नबी की सुन्नत से है। तो आप भी पीजिएगा, ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये देखिए कोई मेहनत नहीं, कोई चीज़ नहीं, आप समझे जैसे हम पानी पी रहे हैं। हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। आजकल जो वेदर चल रहा है, जो ये बीमारी आई हुई है, उसके लिए ये भी अच्छा है। आइए मैं आपके साथ पीती हूँ। तो दोस्तों मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आइए मैं आपके साथ कावा पीती हूँ। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।